हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल पंकज। आज मैं आपको एक एलईडी बल्ब रिपेयर करना सिखाऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। ये हमारे पास एक कोब सर्किट वाला एलईडी बल्ब है। इसकी एलईडी सभी फ्यूज़ हो गई हैं। ये देखिए काला सा ये निशान आपको दिख रहा होगा एलईडी के सेंटर में। चलिए एलईडी को डीसोल्डर कर लेते हैं। डीसोल्डर का सबसे आसान तरीका है, एलईडी को ट्वीज़र से हम तोड़ देंगे ऊपर से। हमने सारी एलईडी को निकाल लिया है। अब सोल्डरिंग आयरन से जो बचा हुआ पार्ट है एलईडी का वो निकालेंगे। थोड़ा सा इसे गर्म करेंगे और निकल जाएगा। हमारी सारी एलईडीज निकल गई हैं। अब हमें नई एलईडी चाहिए असेंबली। ये मेरे पास 5730 एलईडी है जो कि 3.7 वोल्ट 120 मिली एम्पीयर की है। इसे हम सोल्डर करेंगे सर्किट पे। इसकी पोलैरिटी का ध्यान रखें सर्किट पे लगाते वक्त। हमारी सारी एलईडी सोल्डर हो चुकी हैं। अब इसे फिट कर लेते हैं और टेस्ट करके देखेंगे।